सब्सक्राइब कीजिए दी शॉपिंग को और क्लिक कीजिए बेल आइकॉन पे ताकि आप देख सको मोबाइल फ़ोन की अनबॉक्सिंग और रिव्यू सबसे पहले। दोस्तों नोकिया के फ़ोन्स में बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है। नोकिया की जो चार्जिंग स्लॉट है सी टाइप स्पेशली, ये कुछ अर्सा बाद फ़ोन्स की ख़राब हो जाती है, हिलना शुरू होती है, इसको रिप्लेस करवाना पड़ता है और ये कंपनी से ही रिप्लेस होती है। लोकल मार्केट में इसकी रिप्लेसमेंट बिल्कुल भी नहीं है। जैसे कि ये नोकिया 6.1 प्लस है, इसकी ये चार्जिंग स्लॉट बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी पिन, तो ये अभी ठीक करवाना पड़ी है, लेकिन फिर भी प्रॉपर्ली ये मज़ा नहीं कर रही। इस तरह कुछ कस्टमर्स के पास फ़ोन है नोकिया के स्मार्टफोन्स, नोकिया 7 प्लस हो गया है, नोकिया के डिफरेंट मॉडल्स, उनमें भी ये प्रॉब्लम आ रहा है। डेढ़ साल पहले मोबाइल आया था नोकिया 7 प्लस, ये जिसकी बहुत ज़्यादा लोगों ने एडवर्टाइजिंग की थी, यूट्यूबर ने, मतलब कि ये ले लो सबसे प्रीमियम फ़ोन है, इसको अवार्ड भी मिला है 2018 का मिड रेंज का। मैं ये गलती से लेके गया था, तो तकरीबन इससे कोई साल डेढ़ साल, अभी मतलब 1 साल 2-3 महीने हुए हैं। सबसे पहली बात ये, मैं यूज़ कर रहा था, हल्का सा गिरा है, ये देख सकते हैं आप कि यहाँ से ये टच टूट चुका है इसका। तो मैं आया मार्केट में, पता किया, कहते हैं ये 10 से 12 हज़ार रुपये में इसका रिप्लेस होगा। अब एक बंदा 40 हज़ार का मोबाइल लेता है, तो उसके बाद ये टच डलवाने के लिए 10 हज़ार, और उसके बाद ये थोड़े ही दिनों के बाद ही इसके वायरम कीज़ ख़राब हो गए। अच्छा जी, चलो ठीक है। उसके थोड़े ही अरसे बाद ये चार्जिंग की केबल, ये जगह जो है टाइप सी जिसको कहते हैं, ये भी ख़राब हो गई है। अब 1 साल के अंदर ये मोबाइल किसी काम का नहीं रहा, ना इसको मैं सेल कर सकता हूँ, ना ये यूज़ेबल है, बस इसको फेंकना पड़ गया है। अब बताएं मैं क्या करूँगा, आप ही कुछ बता दें। तो अभी अगर हम इसको नोकिया 6.2 जैसे का नया मॉडल लॉन्च किया है, तो अभी जो जिस बंदे ने नोकिया 7 प्लस परचेज़ किया था उसको कैसे सेल कर सकते हैं? उसका जो एक्सपीरियंस है बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा नोकिया के बारे में, तो हम कैसे इसको जस्टिफाई कर सकते हैं? हम किस तरह कस्टमर को सेटिस्फाई कर सकते हैं कि यार नोकिया 6.2 एक अच्छा फ़ोन है, कैसे है, बहुत अच्छा डिज़ाइन है। तो ये प्रॉब्लम है नोकिया के फ़ोन्स में। तो नोकिया को चाहिए कि अपने फ़ोन्स की जो है ड्यूरेबिलिटी या फ़ोन का जो क्वालिटी पास करते हैं, इसको कंट्रोल करते हैं, तो इसको बेहतर करें।